नमस्कार श्रोता बंधु मनर डेनारे बसी क्यों मनीष केतेबेले केमिति क्यों आड़े कहीं उड़ी जाऊँ तार इयत्ता नहीं। आसतु शुणा मनर लेखाजोखा ललित निबंध मन पक्षी जार केही प्रभु नाहंती जी नीति नियम श्रृंखल आईन कानून रे बंधा पड़ेना जार गति प्रगति आकार विकार को कहीं अवरोध करि पारंती नाही से चर्चित अस्तित्वटी हेउछि मन। यह एक सूक्ष्मतम शक्ति भौतिक शरीर अंश नुहे मात्र भौतिक वस्तुर अधीन मस्तिष्क सहित संपूर्ण रही संपूर्ण शरीर रे अनुभव करी हुए मन को तार उपस्थिति जोगु चेतना और विचार उत्पन्न हुए मस्तिष्क भितरे मनर काम विचार करिबा अनुभव करिबा इच्छा प्रकट योजना प्रस्तुत करिबा शिखिबा मने रखिबा कल्पना करिबा एवं भावना प्रकट करिबा यह ही दार्शनिक और आध्यात्मिक दृष्टिकोण मनीष और जीवन यात्रा रे यार सशक्त भूमिका थिबारु को कौनसी समय गुरुत्व नथिबा कहा जाई पारिबो नाही। मात्र संकट उत्पन्न हुए सेतेबेले जोठी मन विस्तार करे निजर प्रभुत्व और अन्य अस्तित्व को सबू होई उठंती गौण चेतन अवचेतन सबुठी मनर थाए अचंचल गति यार गति एते द्रुत जे गोटे स्तर अन्य एक स्तर को सहजरे गति करि थाए किछि ना किछि फलाफल हाथ में धरैबा पई अनेक समय विवेचना करा जाए मन पक्षी निजर सशक्त डेणार उपयोग करी कौन से स्थान को सहजरे उड़ी जाई पारे स्वप्न रे बा कल्पनार इलाकार पहुँची मन कौन देखे शुणे कौन एवं अनुभव करे कौन ताहा इच्छार अनुरूप अथवा कल्पनार परिपूरक स्थिर नकरी मस्तिष्क द्वारदशरे पहुँची जाए मन सेतेबेले सक्रिय होई उठे विचार भावना सही अनुसारे निर्दिष्ट हो जाए कर्म करणी क्रिया प्रतिक्रिया आत्मचिंतन बुद्धि विवेक ज्ञान इत्यादि भूमिका सत्वे मन जहाँ प्रकाश करे ताहा सबु समय सबु क्षेत्र में वास्तव रूप नहीं पारेना। मनर आईनारे प्रतिफलित हेउथिबा विषय भावना अनेक स्तर दे गति करुथिबारु सरल न थाए तार गतिपथ इंद्रिय मानक मध्यरे समस्त तथ्य संग्रह करी मन तार वैचारिक विश्लेषण करे एवं कार्य करिबा निमंते आदेश दिए शरीरर विभिन्न अंश को तेणु सक्रिय इंद्रिय सहित शरीरर सुस्थ अंग मनर भावना को रूपायित होइचंती ताहाई सुख दुखर केन्द्र रूपे विवेचित होता है एवं समस्त अनुभव को विचार करी प्रतिक्रिया प्रकाश करिबारे गुरुत्वपूर्ण भूमिका निए। इच्छा शक्ति व्याकुलता आक्रमण प्रति आक्रमण परद्रव्य हरण निजस्व भावना आदि गुणर जनक रूपे अनेक मन को ग्रहण करिथांती। यह व्यतीत सुखद परिणति और आनंदर उत्स रूपे यह अपेक्षा करे उपयुक्त समय को विश्वास इच्छा भावना उद्देश्य चेतना और विश्लेषण मनर दर्शन सत मात्र यार निरंकुश गति ही प्रभावित करे अंतिम परिणति को। मानव मानसिकता मनर पर्याव्याप्ति रूपे उपयोग होता है सत मात्र आत्मा भावना अनुभूति बुद्धि बुद्धिमता और मस्तिष्क सहित साधारण रे नियोजित होतबा परिशुद्धा यार अर्थ आदौ समान नुहे। मानसिकतार परिवर्तित परिवेश और परिस्थिति द्वारा स्थिर होतिबारु जन्म निये विकार यह एक असहाय अवस्थार प्रतिवेदन मानसिक अवस्था सहित जड़ित मनर प्रकृति और सिद्धांत शारीरिक समस्या अथवा पदार्थ सहित संबंध जोगु व्यक्तिर व्यक्तित्व विकसित हुए उन्मुक्त हुए संपर्कर द्वार अनेक मन करती इच्छा कले मन देई हुए मन नहीं हुए और मन किणा जाई पारे मन सतत गतिशील सत्य मात्र यह निजर कर्म शेष करबा परे कौनसी स्थान स्थिर न रही पुनश्च मूल स्थान को निकट को प्रत्यावर्तन करे। मनीष जन्म हेबा पर ठारू मुख्यतः शैशव तारुण्य वयस्क प्रौढ़ रूपे चारोटी पर्याय दे गति करिथाए। अतएव बयस वृद्धि शारीरिक विकास और चारिपाखे खंजा होइतिबा व्यवस्था सहित समांतराल भाव गति करुथाए मन जीवन और
ସମସ୍ତ ସ୍ୱପ୍ନ ସମ୍ଭାବନା ସେହି ଅନୁସାରେ ସ୍ଥିର ହୋଇଯାଆନ୍ତି। ଅବୋଧ ଚପଳ ଶିଶୁର ମନରେ ଉଙ୍କି ମାରୁଥିବା ଅସୁମାରୀ ସ୍ୱପ୍ନ, ସଂଶୟ, ଜିଜ୍ଞାସା ଆଦି ଜ୍ଞାନର ପରିସୀମା ବଢ଼ିବା ସହିତ ସ୍ୱରୂପ ଓ ଆକାର ବଦଳିଯାଏ ତାରୁଣ୍ୟ ପ୍ରବେଶ କରିବା ସହିତ। ବସ୍ତୁତ ଯୁବ ମନର ବିସ୍ତୃତ ଚାଦର ଉପରେ ଅଙ୍କିତ ଚିତ୍ର ଦୀର୍ଘନ୍ତ ପ୍ରସାରୀ। ଅନେକ ବୁଝି ହୁଏ ନା, ଅନେକ ବୁଝା କଥାକୁ ଠିକଣା ରାସ୍ତାରେ ଦେଖେଇ ହୁଏ ନା। ଏଇଠି ସ୍ୱପ୍ନ ହେଇଯାଏ ମନ, ଆଉ ମନ ହେଇଯାଏ ସ୍ୱପ୍ନ ପ୍ରବଣ। ପ୍ରତିଟି ଆସନ୍ତାକାଲିର ସମ୍ଭାବନା ତାକୁ ବ୍ୟଥିତ କରେ। ଆଗକୁ ଲମ୍ବିଥିବା ରାସ୍ତା ଅତିକ୍ରମ କରିବାକୁ ସମସ୍ତ ଶକ୍ତି ନିୟୋଜିତ କରିବା ପାଇଁ ଅନୁପ୍ରେରିତ କରେ। ଗୋଟାଏ ପାଖରେ ବୁନିଆଦୀ ସମ୍ପର୍କ, ସ୍ନେହ, ପ୍ରେମ ଭାବନା ସହିତ ଅନ୍ୟ ପାଖରେ ଥାଏ ନିଜକୁ ସୁସଞ୍ଜିତ କରି ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ହେବାର ଆକାଂକ୍ଷା। ମନକୁ ଲଗାମ ଦେବା ସମ୍ଭବ ହୁଏ ନା ଏ ଅସମୟ ସାରଣୀରେ। ମନର ଉଡ଼ାଣ ଭିତରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଯାଏ ଜୀବନ ପାଇଁ ଖସଡ଼ା। ତେଣୁ ଏ ଅବସ୍ଥାରେ ମନର ସ୍ଥିରତା ସବୁଠୁ ବେଶୀ ଆବଶ୍ୟକ। ବୟସ ବୃଦ୍ଧି ସହିତ ପ୍ରାପ୍ତି ଅପ୍ରାପ୍ତି, ସଫଳତା ବିଫଳତା, ବିଜୟ ପରାଜୟର ଛକରେ ଛିଡ଼ା ହୋଇ ମଣିଷର ମନଟି ଧୀରେ ଧୀରେ ମରି ମରି ଆସେ, ସରି ସରି ଆସେ। ପ୍ରତିପକ୍ଷଙ୍କୁ ସାମ୍ନା କରିବା, ବିଦ୍ରୋହ କରିବା, ସଂଗ୍ରାମ କରିବା ଅଥବା ବର୍ତ୍ତମାନର ନିଷ୍ଠୁର ବାସ୍ତବତାକୁ ସ୍ୱୀକାର କରିନେବା। ଯୁବାବସ୍ଥାରେ ସର୍ବୋଚ୍ଚ ଶିଖରରେ ଥିବା ଉଜ୍ଜ୍ୱଳ ମନଟି ଜୀବନର ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ତାହା ସର୍ବନିମ୍ନ ସ୍ତରକୁ ଖସି ଆସିଥାଏ। ମନ ସତେଜ, ସକ୍ରିୟ, ସ୍ୱଚ୍ଛ ଥିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ବାସ୍ତବରେ କର୍ମକ୍ଷେତ୍ରରେ ତାହା ପ୍ରତିଫଳିତ ହୁଏ ନାହିଁ। ଶାରୀରିକ ବିବଶତା, କ୍ଷୟିଷ୍ଣୁ ଚିନ୍ତନ ଯୋଗୁଁ କୌଣସି ସମୟରେ କୌଣସି ସ୍ଥିତିରେ ମନ ନିଃଶେଷ ହୁଏ ନା, ମାତ୍ର ଅସହାୟତା ନିର୍ବେଦଗ୍ରସ୍ତ କରେ ମନକୁ। ଅତଏବ ବାଇ ମହାନ୍ତି କହନ୍ତି, ମନ ପକ୍ଷୀର ଡାଣାରେ ନିଜର ସ୍ୱଚ୍ଛ ବିଚାର ଓ ସ୍ୱଚ୍ଛ ଚିନ୍ତନ ନିର୍ମଳ ଆକାଶକୁ ଛାଡ଼ିଦିଅ। ବେଳ କାଳ ବୟସ ଦେଖି ସେ ଚେତନାର ଗଭୀରତମ ପ୍ରଦେଶରେ ପହଞ୍ଚି ଯେଉଁ ଆଲୋଡ଼ନ ସୃଷ୍ଟି କରିବ ତାହା ତୁମ ପାଇଁ ହେବ ବରଦାନ। ନଚେତ୍ ଜୀବଦଶାରେ ମନ କେତେ ଯେ ଅକୁହା ଘଟଣାର ସାମ୍ନା କରେଇବ ତାର ଇୟତ୍ତା ନାହିଁ। ଧନ୍ୟବାଦ।